ଖରାବେଳେ ହଠାତ୍ ମାଡ଼ି ଆସିଲା କଳାହାଣ୍ଡିଆ ମେଘ। ରାସ୍ତାରେ ବରଫ ଭଳି ପଡ଼ିଲା କୁଆପଥର। କାଳବୈଶାଖୀ ବର୍ଷା ସାଙ୍ଗକୁ କୁଆପଥର ମାଡ଼। ଓଡ଼ିଶାରେ କାଶ୍ମୀରର ଭ୍ରମ। ଢୁଢୁ ଖରାବେଳେ ହଠାତ୍ ଘୋଟି ଆସିଲା କଳାହାଣ୍ଡିଆ ମେଘ। ଆଉ ପ୍ରବଳ ପବନ ବହିବା ସହ କୁଆପଥର ବର୍ଷା ହେଲା। ଏମିତି କୁଆପଥର ପଡ଼ିଲା ଯୁଆଡ଼େ ଆଖି ବୁଲାଇବ ଲାଗୁଥିଲା ଯେମିତି ରାସ୍ତାରେ ବରଫ ବର୍ଷା ହେଇଛି। घर दोकान रास्ता घाट सबुआड़े कुआपथर आच्छादित होइछि। जी जुआड़े जाउथिले रास्ता रे गाड़ी रखी जेउठी पारिले सेठी आश्रय नेले। दारिंगबाड़ी रे ए वर्षर प्रथम वर्षा होइछि। सुलुसुलिया पवन को प्रथम वर्षा रे माटीर से गंध समस्त को मंत्रमुग्ध करुवा बेले हठात कुआपथर वर्षा काश्मीर भ्रम सृष्टि करिछि। एते जोरे कुआपथर पडुथिला जेमति लागुथिला चारिआडे बरफ पड़िछि। घरु बाहरिबाकू भी लोके डरिले। जी उदयगिरी विभिन्न स्थान में घड़घड़ी पवन सहित किछि स्थान में झिपझिप वर्षा लगी रही। वर्षा जोगु दारिंगबाड़ी हलदी चाषी मानक पई पाग अनुकूल हेबा सहित आंब चाषी मानक पई मध्य पाग अनुकूल होइछि। सेपटे आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा संभावना रही। विशेषकर उत्तर और दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेबो। एथि सहित 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगरे पवन मध्य बही पारे। एने पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। उत्तर ओडिशार 3 एवं दक्षिण ओडिशार 6 जिला को येलो अलर्ट जारी करा जायछि। राज्य में आसंता 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत दिनर सर्वाधिक तापमात्रा रे कोनोसी परिवर्तन हेबो नाही। तापरे तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री ह्रास पाइबो बोली विभाग पक्षरु कहा जायछि। दारिंगबाड़ी राकेश कुमार साहू रिपोर्ट, अर्गस डिजिटल।